हेलो नमस्कार, आप सभी का स्वागत है कुकिंग चैनल पैन टू प्लेट में। आज मैं बनाने वाली हूँ बारिश के लिए एक मिठाई। जी हाँ, बारिश की मिठाई। बरसात में आपका एपेटाइट ज़्यादा बढ़ जाता है, आपको ज़्यादा क्रेविंग होती खाने की। बरसात में बनने वाली ये मिठाई बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है, बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है और आप सोच भी नहीं सकते हैं कि इससे भी मिठाइयाँ बन सकती हैं। ये बनने के लिए तो बहुत ही जल्दी से बन जाती है, बस इसे थोड़ा सा हमें फ्रिज में रखना होता है ठंडा होने के लिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं बरसात के मौसम के लिए एकदम परफेक्ट मिठाई। हमने यहाँ पे 1 कप स्वीट कॉर्न लिया है, यानी कि मकई का दाना है, ये फ्रेश है। अब मकई के दानों को हम मिक्सर में डाल देंगे और इसमें हमें 1 कप पानी डालना है और अब हम इसे बंद कर देंगे और इसे हमें पीस लेना है। तो देखिए हमने यहाँ पे पीस लिया है और इसकी जो प्यूरी है कॉर्न की तैयार हो चुकी है। तो हम यहाँ पे कॉर्न की जो प्यूरी तैयार की है उसे हम छान लेंगे और चम्मच की सहायता से हम इसे हिलाते जाएंगे और इसका जो रस है वो हमें निकालना है। हमने यहाँ पे कॉर्न का जूस निकाल लिया है और जो छन्नी में जो बचा है उसे फेंकना नहीं है, आप इसके आलू के साथ छोटे से बॉल्स बना सकते हो। तो यहाँ पे स्वीट कॉर्न का जो गाढ़ा सा दूध है वो निकल के आ गया है। यहाँ पे मैं आधा कप नारियल का दूध डालूंगी। अब यहाँ पे आधा कप कंडेंस मिल्क डालना है। आप इसे जरूर टेस्ट कर लीजिए, उसके बाद ही आप कंडेंस मिल्क और डालिए अगर आपको मीठा कम लगता है तो। अगर फीका बनेगा तो पूरी मेहनत बेकार हो जाएगी। अब यहाँ पे मैं 4 टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर डालने वाली हूँ। अब यहाँ पे हम इसे मिला लेंगे। तो हमने यहाँ पे अच्छे से इसे मिला लिया है। तो हम यहाँ पे आधा टीस्पून वनीला एसेंस डालेंगे, इसे मिला लेना है। मैं यहाँ पे हल्दी डालने वाली हूँ थोड़ी सी, ताकि इसमें अच्छा येलो कलर आए। तो मैं यहाँ पे इसे टेस्ट करके देख लेती हूँ इसकी जो मिठास है सही है कि नहीं है। तो जी हाँ, मेरे हिसाब से यहाँ पे मिठास जो है एकदम परफेक्ट है। आप ज़रूर इसे टेस्ट कीजिए। अगर आपको मीठा कम लगे तो ये सही वक्त है, आप इसमें कंडेंस मिल्क डाल सकते हो, नहीं तो उसके बाद आप कुछ नहीं कर सकोगे, आपकी पूरी मेहनत वेस्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे जो बैटर है वो तैयार हो चुका है। साथ ही साथ में हमने यहाँ पे कांच के शॉर्ट ग्लासेस लिए हैं और इसे हमने तेल से ग्रीस कर लिया है अच्छे से। अब हम जो लिक्विड तैयार किया है वो सॉस पैन के अंदर डाल देंगे। अब आंच को हम यहाँ पे धीमा कर लेंगे और धीमी आंच पर हमें निरंतर इसे चलाते रहना है। अगर हम इसे नहीं चलाएंगे तो लम्प्स तैयार होना शुरू हो जाएंगे। तो यहाँ पे ये हल्का सा गाढ़ा होना शुरू हो चुका है, जैसे कि आप देख सकते हो विस्कर में चिपकना शुरू हुआ है। जैसे ही एक बार गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा हमें कंटिन्यूसली इसे चलाते रहना है, नहीं तो फिर इसमें लम्प्स हो जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे करीबन 1.5 से 2 मिनट का वक्त लगा है और ये हो चुका है। और जैसे कि आप देख सकते हो ये अभी भी लिक्विड टाइप का है, इसे क्रीमी टाइप का ही रखना है और हमें यहाँ पे गर्मा गर्म ही इसे शॉर्ट ग्लासेस में डालना है। तो देखिए हमने यहाँ पे शॉर्ट ग्लासेस में डाल दिया है और हमें इसे फ्रिज में रख देना है ठंडा होने के लिए, सेट होने के लिए। ये करीबन 3 घंटे का वक्त लेगा सेट होने के लिए। तो देखिए ये सेट हो चुका है और इसके जो किनारे हैं वो छूट गए हैं। तो अब हम इसे डीमोल्ड करेंगे। तो इस तरह से छुरी की सहायता से हम इसे डीमोल्ड करेंगे और हमें इसे निकाल लेना है। तो देखिए बहुत ही प्यारा सा लग रहा है और जेली की तरह हो चुका है। अब इसे हम काट लेंगे। देखिए बहुत ही स्मूथली छुरी जा रही है और बहुत ही आसानी से कट रहा है। आप चाहो तो इसे 2 हिस्सों में काट सकते हो या फिर 3 हिस्सों में। तो कुल मिला के यहाँ पे 3 हिस्से हमें मिल गए हैं। तो इसे भी हम प्लेट पर रख देंगे और इसी तरीके से हमें डीमोल्ड करना है और इसे स्लाइस कर देना है। तो हमने यहाँ पे कॉर्न के जूसेस के पीसेस तैयार कर लिए हैं। हमने यहाँ पे डेजिकेटेड कोकोनट लिया है, ये सूखा नारियल है जो मार्केट में मिलता है। अब हम एक कॉर्न स्लाइस को डेजिकेटेड कोकोनट के ऊपर रखेंगे और इसे हम फोल्ड कर लेना है, हमें इसे कोट कर लेना है पूरी तरह से। तो हमने इसे बहुत ही अच्छे से लपेट लिया है और इसे हम प्लेट पर रख देंगे। तो हमने यहाँ पे मकई के दाने से बनने वाली बरसात की मीठी मिठाई तैयार कर ली है। देखिए बहुत ही ज्यादा जली सी है। ओवरऑल ये बहुत ही अच्छी मिठाई है, आप एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा और इसे आपको ठंडा ही खाना है। तो मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये कॉर्न से बनने वाली बारिश की मिठाई पसंद आई होगी। आप ज़रूर घर पे ट्राई कीजिएगा और अपना मूल्य फीडबैक दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।